દરવાજા પાસેના બાબા બાબાસાહેબ આંબેડકર હોલ ખાતે સંજય મ્યુઝિકલ નાઇટ દ્વારા ડ્રગ્સ છોડો મ્યુઝિક પકડો કાર્યક્રમ યોજી જાગૃતિ લાવવા પ્રયાસ કરાયો સુરતના યુવા પેઢી નશાના કારોબાર સાથે પોતાના જીવનને બરબાદી તરફ લઈ જઈ રહ્યો છે આજે મોટી માત્રામાં ડ્રગ્સના કારોબારીઓને સુરત શહેર પોલીસ દ્વારા નેસ નાબૂદ કરવામાં આવી રહ્યા છે જેથી યુવાનો સારી અને સામાન્ય લોકોની જેમ જીવન જીવી શકે છે ત્યારે સુરત શહેરની વિવિધ સામાજિક સંસ્થાઓ દ્વારા પણ પોલીસના સહયોગથી નો ડ્રગ્સ ઇન સુરત સિટી કાર્યક્રમ કરી લોકોને જાગૃત કરવાનો ભગીરથ કાર્ય કરી રહ્યા છે ત્યારે માન દરવાજા પાસેના ડૉક્ટર બાબાસાહેબ આંબેડકર હોલ ખાતે

જજ બનીને જજમેન્ટ આપવું એક સારો અનુભવ છે અને આજનો જે વિષય છે આજના વિષયને કારણે વિષય જોઈને એટલો ખુશ થયો કે ના પૂછો વાત ડ્રગ્સ છોડો અને સંગીત અપનાવો સંગીતમાં એટલો જાદુ છે કે દરેક સ્ટ્રેસ દરેક દુઃખ દરેક દર્દને ભગાવે છે અને સંગીતના જે અલગ અલગ રાગો છે રાગો દ્વારા અલગ અલગ રોગોનો ઈલાજ પણ થઈ શકે છે આજે સ્લોગન છે ડ્રગ્સ છોડો અને મ્યુઝિક અપનાવો મ્યુઝિક પકડો એ સ્લોગન ખરેખર આગળ લોકો લોકોમાં પ્રસરે લોકોને જાણ થાય એ ખૂબ જ જરૂરી છે સાદિકભાઈ અને સમીરભાઈએ સામાજિક કાર્ય માટે અને સામાજિક સમાજમાં એક નવી પ્રવૃત્તિ અને નવું નવી જાગૃતિ માટે આજે સંગીતનો શો કરી રહ્યા છે એ ખૂબ જ વખાણવાલાયક અને આનંદદાયક પ્રોગ્રામ છે ડ્રગ્સ એ પોતાને અને પોતાના પરિવારને બરબાદ કરનાર એક ખરાબમાં ખરાબ વસ્તુ છે જે કોઈ પણ ડ્રગ્સ ન લેવું જોઈએ ડ્રગ્સને દૂર કરવું જોઈએ लोगों गीत गा रहा है और आनंद कर रहा है ये माहौल खरेखर माणवा लायक सारो है मेरा नाम समीर खान पठान एक्चुअली तो ये मेरे दिमाग में तब से आया तब से ये ड्रग्स को लेके जो लोगों में जवान तबके के अंदर जो ये नक्श जो ये नशा फैल रहा है उसको लेके ये स्लोगन मेरे दिमाग में आया क्यों ना हम इस तरीके से इस चीज़ की पहल करें ताकि लोग नशा छोड़े ड्रग्स छोड़े और म्यूज़िक पकड़े कैसा अनुभव हुआ यहाँ पर यहाँ पे ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस रहा और ये एक्सपीरियंस मुझे बहुत अच्छा रहा काफ़ी लोगों के साथ मिले सहयोग मिले जैसे हमारे दादा है साजिद भाई है और भी बहुत सारे लोग हैं जिनका नाम लूँगा तो बहुत देर हो जाएगी लेकिन बहुत सारे लोगों ने साथ दिया सहयोग दिया मुझे और अच्छी तादाद में लोगों ने मिल इसको निभाया आगे ये मेरा पहला स्टेप है और इन आगे बड़े बड़े स्टेप में लेने के लिए तैयार हूँ ये प्रोग्राम करने के पहले मैं थोड़ा सा डर रहा था थोड़ा सा हिचकिचा रहा था कि क्या लोग मेरा साथ देंगे ये नशे को छोड़ के ये चीज़ों के अंदर मैं जिसको बुला रहा हूँ लेकिन जब आज मैंने लोगों की मेजोरिटी देखी और यहाँ पे जब सब लोग आए मेरे लिए तो मुझे बहुत खुशी हुई और मुझे लगा कि ये मुझे बहुत पहले ले लेना चाहिए था बट मैं लेट हो गया लेकिन ठीक है जब स्टार्ट किया है तो उसको अनजान तक पहुंचाएंगे इन शीत जिन्होंने गीत गाया बहुत बेहतरीन गीत गाए और कंपटीशन को कामयाब किया देना विनर हो गया। जो ये विनर है इनके लिए हमारे कुछ ट्रॉफीज़ है से, फर्स्ट सेकेंड थर्ड के लिए और जो लोगों ने हिम्मत की है कि हम गाएंगे तो उनके लिए हमने आश्वासन इनाम की भी थोड़ी सी कोशिश की है और जैसे ये प्रोग्राम आगे बढ़ेंगे वैसे ही हम ट्रॉफियाँ और वगैरह भी सब बढ़ाते जाएंगे सबसे पहले तो गुजरात और सूरत की जनता को नमस्कार आदाब और मेरा नाम है राजा शेख और यहाँ पर मुझे इस्पेशली इन्वाइट किया गया है जज के रूप में और इन्वाइट किया है हमारे समीर भाई ने जो एक लक्ष्य लेकर चल रहे हैं नशा मुक्ति अभियान चला रहे हैं और इनका एक लक्ष्य है शायद में मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान से नशे को ख़त्म करना वैसे ख़त्म करने की कोशिश लगातार बहुत से लोग कर रहे हैं मुझे ऐसा लगता है चाहे फिर वो डॉक्टरी के ज़रिए हो या किसी भी प्रकार के ज़रिए हो लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने संगीत को लेकर जो चुना है लक्ष्य तो मैं समझता हूँ कि इसमें इनको कामयाबी ज़रूर मिलेगी क्योंकि संगीत मैं समझता हूँ कि संगीत से जैसी कोई दवा नहीं है संगीत से लोगों को जोड़कर वो आदत को छुड़ाना मैं समझता हूँ इसमें बिल्कुल मैं सहमत हूँ इन लोगों के कार्य से देखिए वैसे मैंने जजिंग के कार्यक्रम अन्य किए हैं और जज बन के कई प्रोग्रामों में गया हूँ लेकिन स्पेशली आज जो मुझे खुशी हो रही है मैं बयां नहीं कर सकता हूँ इसलिए कि ये हमारे हिंदुस्तान का हमारे भारत देश का मुस्तकबिल का सवाल है और मैं समझता हूँ कि ऐसे कार्य करना बहुत कम लोगों के विचार में आता है जो हमारे समीर भाई ने आज ये लक्ष्य चुना है और साथ में हमारे दादा और जो उनकी टीम जो सा सारे दोस्त और सादिक भाई स्पेशली जो हमारे समीर भाई के ख़ास ये दोनों ने लक्ष्य चुना है आज मुझे बेहद खुशी है और ये सच्चाई है बिल्कुल ये बनावटी बात नहीं है एक बिल्कुल कन्फर्म बात है